एक इनविजिबल किलर जो सिर्फ एक ड्रॉप पानी से दिमाग तक पहुंच जाता है। इसका नाम है नाइजेरिया फिलेरी यानी ब्रेन ईटिंग अमीबा। ये अमीबा झील, तालाब या स्विमिंग पूल में मिलता है और जब पानी नाक के थ्रू अंदर जाता है तो ये सीधा दिमाग तक पहुंचकर इन्फेक्शन करता है। इसका सिम्टम है तेज बुखार, सर दर्द, उल्टी, गर्दन का सख्त होना और कुछ दिनों में कोमा या फिर मौत। ट्रीटमेंट मुश्किल है, सर्वाइवल रेयर है, लेकिन अर्ली डायग्नोसिस और स्पेशल मेडिसिन मदद कर सकती है।